हेलो। हाँ बोला। कहाँ हुआ? मार्केट में आइली हो। तनी हमरे खातिर दवाई ले ले यार। का भइल? किस चीज की? अरे यार हमके सर्दी जुकाम बुखार हो गई। ओहो। अच्छा चल ठीक है, ले लेते दवाई। अच्छा हेलो हेलो सुना। हाँ बोलो। खाना का बनाई? कुछ ना अच्छा, रहे तो खाना खाने मत के लिए भी बनिए तू। पूछ रही है? काहे? नहीं नहीं, खाना मत बनिए। काहे वो खुश बताइबा? हो रही है कि अरे खाना मत खाना बनिए, नहीं एबे तो बनाना नेटा है। हटा बात, ओइमे चुआ फुआ देवी तो के खाई रे बात।